सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो जो है इसमें हम बात करने जा रहे हैं रैबिट्स की फार्मिंग के बारे में कि आप रैबिट्स की फार्मिंग अगर स्टार्टअप से करना चाहते हैं, शुरू से करना चाहते हैं तो कितना ख़र्चा जो है आपको आ जाएगा। कम से कम भी मैं आपको बताऊंगा और ज़्यादा से ज़्यादा भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन बेहतर यही है कि अगर आप शुरू से स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप लोगों को हमेशा पता है कि नीचे से हमेशा जो है कारोबार जो होता है वो ऊपर जाता है। हमेशा जो है नीचे से ऊपर जाना चाहिए, ऊंची छलांग एक ही दफ़ा नहीं लगानी चाहिए। अब इसकी एग्जांपल आपको दूं तो फॉर एग्जांपल कुछ लोग ऐसा करते हैं कि पहली दफ़ा उन्होंने रखना होता है, उनको इनके बारे में कुछ नहीं पता होता, इनकी बीमारियों के बारे में, इनकी खुराक के बारे में, सर्दियों में ये किस तरह रखने होते हैं, गर्मियों में ये किस तरह रखने होते हैं। वो क्या करते हैं, उनके पास पैसे होते हैं, वो कहते हैं ना पैसा हो तो सब कुछ हो जाता है, तो वो क्या करते हैं एक ही दफ़ा 50-60 हज़ार